अच्छे बक्से का बैरंग ये चेक करें, ये मेरा शिगिर ये काम कर रहा है, मोहम्मद जीशान साहब। ये बैरंग इसका नया डालना है पेट्रोल फान का। ये गाड़ी 9 मॉडल, इसका इंजन साफ देखें कितना साफ है। तो ला लो, स्कैनिंग कर लो। ये वो 9 मॉडल 70 है, ये इंजन इसका इंजन साफ देखें कितना है। पैशन ले आए, पैशन ले आए। अलग स्कैनिंग कर लेंगे बच्चा की कहते हैं। इनकी आवाज़ किमें आती है, मैंने समझ लगा। चेक कितने आवाज़ कैसी आ रही इसकी? तेरी इनकी आवाज़ आती कि आनी नहीं चाहिए यार। बैरंग तो सही पे था है प्यारे भाई, ग्रीस ला लेनी थी। ग्रीस लगी और दब देनी है मेरे प्यारे भाई। ये तो टापा लग गया, ये टापा लग गया इसका, ओके हो गया। मैं की करा बैरंग तो तेरा ठीक पे है। मैंने कहता मैं लेंदा ही नहीं ये कावला इधर आना है, ये वाला, ये कावला इधर आना है, ये बाकी इधर पट्टी कर दे मैं बंद। ये उस्ताद हमारे कामल शाह। क्यों ये तो सही नज़र आ रहा है, क्यों कि कितने खराब है नज़र मिस्त्री जमीन तकी है। काश तार ले आ भाई क्यों ये की वजह है भाई? बात कर देते हैं भाई, बात कर देना और कुछ रौला नहीं। और सीट चेक कर ले भी। अच्छा भाई कर दे अपना। हमने ना इसका बैरिंग डाल दी है, ये बाइक आप बिल्कुल क्लियर हो गई है।